यह वीडियो 1 फरवरी 2026 उत्तराखंड के खटीमा का है। 18 घंटे लाइट न रहने के कारण दिए में खाना बनाना पड़ा और दिए से ही खाना पड़ रहा है। आज आज़ादी को 76 साल से ऊपर हो गए हैं। पब्लिक को कितनी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। ये मेरे द्वारा खुद बनाया गया वीडियो है।